राजू जिम से घर लौट रहा था। तभी उसे टिक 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 की आवाज सुनाई दी। नीचे एक चमचमाती घड़ी पड़ी थी, लेकिन वो घड़ी एक मरे हुए आदमी की थी। जैसे ही राजू ने उसे पहना, वो बेहोश होकर गिर पड़ा। होश आया तो उसकी आंखें बदल चुकी थी और शीशे में उसके पीछे कोई खड़ा था।